Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi wa kafa wa salamun ala ibadihi allazina istafa, amma ba'd. मुअज़्ज़ज़ नाज़रीन और सामिईन किराम, छींक अल्लाह तबारक व तआला की तरफ से होती है और जिसको हम उबासी बोलते हैं, जमाई बोलते हैं, ये शैतान की तरफ से होती है। छींक का आना ये बाइस रहमत होता है। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, जिसको 3 बार छींक आए वो अल्हम्दुलिल्लाह कहे, और जो पास बैठा सुन रहा है वो यरहमुकल्लाह कहे। उसके जवाब में जिसने छींक ली है वो कहे यहदीकुमुल्लाहु व युस्लिहु बालकुम। छींक का आना बाइस रहमत है। उसके बाद नबी अलैहिस्सलाम ने फरमाया, 3 बार से अगर ज़्यादा मरतबा छींक आना शुरू हो जाए तो ये ज़ुकाम की अलामत होती है। मेरे प्यारे नबी अलैहिस्सलाम का बतलाया हुआ प्यारा सा एक अमल है, और सैयदना अली अल मुर्तज़ा शेर खुदा रज़ी अल्लाह ताला अन्हो फरमाते हैं कि जो बंदा छींक आते हुए, छींक के दौरान ये छोटे से कलेमात पढ़ लेता है ना, इन कलेमात के पढ़ने से उसको फ़ायदा बहुत होगा। फ़ायदा क्या होगा? हज़रत अली रज़ी अल्लाह ताला अन्हु फरमाते हैं कि उस बंदे को ज़िंदगी भर कान और दाढ़ का दर्द नहीं होगा। जो बंदा छींक आने के बाद ये छोटे से कलेमात पढ़ता है, कलेमात कौन से हैं? अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन अला कुल्ली हालिम मा काना। ये छोटे से अल्फाज, ये आपको स्क्रीन पर भी दिखाए जा रहे हैं। जो बंदा छींक आने के बाद ये अल्फाज पढ़ लेता है, हज़रत अली रज़ी अल्लाह ताला अन्हो फरमाते हैं कि उस बंदे को ज़िंदगी भर ना कान का दर्द होगा ना दाढ़ का दर्द होगा। इन दोनों तकलीफ़ों से अल्लाह ताला उसको ज़िंदगी भर महफूज कर देगा। इस छोटे से वजीफ़े पर, छोटे से कलेमात पर अमल कर लें, इंशाअल्लाहुल अज़ीज़ आपको अल्लाह ताला कान और दाढ़ के दर्द से पूरी ज़िंदगी के लिए निजात अता फरमा देगा। इस छोटे से वजीफ़े पर अमल करें, दुआओं में याद रखें। अल्लाह ताला मेरा आप सबका हामी व नासिर हो, अल्लाह ताला हम सबका निगहबान हो। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाह।